एक चमकते जंगल में लूना नामी नन्ही परी रहती थी, जिसके पैरों पर चांदी के तारे जुड़े थे। एक सुबह उसने देखा कि रंगीन तितली रेनबो उदास बैठी है। उसके सबसे खूबसूरत पंख पर जो जादुई धूल थी, वो हवा के झोंके में उड़कर शहरी जंगल के सबसे ऊंचे दरख्त की चोटी पर जा चढ़ी थी। लूना ने मुस्कुराकर कहा, रेनबो, रोने की बात नहीं, हम ऊंचे दरख्त से तेरी धूल वापस ले आएंगे। रेनबो शर्माई, लेकिन दरख्त आसमान छूता है। लूना ने अपनी छड़ी घुमाई। दोनों ने मिलकर जादुई सीढ़ी बनाई। रेनबो के परों से रंगीन पलकें, लूना की धूल से चमक, और दोस्ती से सीढ़ी आसमान तक पहुंच गई। चोटी पर पहुंचकर धूल वाली बुतर मिली। छोटी छोटी परी तितलियों ने नाच किया। वापसी पर दरख्त ने सर हिलाकर कहा, दोस्ती सबसे कीमती धूल है। अब लूना और रेनबो हर सुबह मिलकर उड़ती और रंग छिड़कती। उनकी चमक पूरे जंगल को रोशन रखती है। दोस्ती ही सच्चा जादू है। एक फूलों वाले पहाड़ की चोटी पर बेबी ड्रैगन ड्रेकी रहता था, जिसके परों पे गुलाबी और नीले चमकदारे थे, लेकिन वो अभी उड़ना नहीं सीखा था। एक दिन उसने देखा कि छोटी परी फ्लोरी रो रही है। उसका सबसे प्यारा जादुई फूल हवा के झोंके में आसमान के सबसे ऊंचे बादल पर उड़ गया था। फ्लोरी बोली, मेरा फूल वापस ना मिला तो मेरी परों की चमक खत्म हो जाएगी। ड्रेकी ने नन्हा सा दुम हिलाया। चलो, मैं तुम्हें पीठ पर बिठाकर ऊपर ले जाता हूँ। फ्लोरी ने छड़ी घुमाई। दोनों ने मिलकर जादुई परों वाला बादलों का पुल बनाया। ड्रेकी की सांस से गर्म हवा, फ्लोरी की धूल से चमक, और दोस्ती से पुल उड़ने लगा। बादल पर पहुंचकर रंगीन फूल मिला। छोटे छोटे बादल शेर बच्चों ने नाच किया। वापसी पर आसमान ने मुस्कुराकर कहा, दोस्ती ही सबसे खूबसूरत फूल है। अब ड्रेकी उड़ना सीख गया है और फ्लोरी उसकी पीठ पर बैठकर पूरे आसमान में रंग बिखेरती है। उनका फूल दोनों के दिलों में हमेशा खिलता रहता है। दोस्ती ही सबसे बड़ा जादू है। एक नीले समंदर के ऊपर चमकते जजीरे पर स्वॉलो नामी तेज उड़ने वाली अबाबील रहती थी। उसके परों पर समंदरी लहरों जैसे नीले धारियां थीं। एक शाम उसने देखा कि छोटी परी स्टारी रो रही है। उसका सबसे प्यारा चमकता शेल समंदर की लहरों में बहकर गायब हो गया था। स्टारी ने आंसुओं में कहा, मेरा शेल वापस ना मिला तो मेरी जादू खत्म हो जाएगी। स्वॉलो ने पंख फड़फड़ाकर कहा, डरना मत, हम समंदर के तले से तेरा शेल ले आएंगे। स्टारी ने छड़ी घुमाई। दोनों ने मिलकर जादुई हवा की कश्ती बनाई। स्वॉलो के परों से पाल, स्टारी की धूल से रोशनी, और दोस्ती से कश्ती पानी पर उड़ने लगी। समंदर के नीचे क्रिस्टल गार में शेल मिला। छोटी समंदरी परियों ने नाच गाना किया। वापसी पर समंदर ने लहरें उठाकर कहा, दोस्ती सबसे कीमती शेल है। अब स्वॉलो और स्टारी हर शाम समंदर के ऊपर मिलकर उड़ती और चमकती हैं। उनका शेल दोनों के दिलों में हमेशा गाता रहता है। दोस्ती सचमुच जादू है। एक फूलों भरी वादी में पिंकी नामी छोटी फिंच रहती थी, जिसके परों पर गुलाबी और पीले रंग के धब्बे चमकते थे। एक शाम उसने देखा कि सितारों वाली परी टिंकली रो रही है। उसका जादुई सितारा झरनों की ऊपर वाले बादल पर गिर गया था। टिंकली ने रोने की आवाज में कहा, मेरा सितारा वापस ना मिला तो मैं चमक नहीं सकूंगी। पिंकी ने पंख फड़फड़ाकर कहा, डरना मत, हम बादल से तेरा सितारा ले आएंगे। टिंकली ने अपनी छड़ी घुमाई। दोनों ने मिलकर उड़ने वाला फूला झूला बनाया। पिंकी के परों से रंगीन धागे, टिंकली की धूल से चमक, और दोस्ती से झूला उड़ने लगा। बादल पर पहुंचकर सितारा मिला। वहां छोटे छोटे बादल परियों ने नाच गाना किया। वापसी पर बादल ने मुस्कुराकर कहा, दोस्ती सबसे चमकदार सितारा है। अब पिंकी और टिंकली हर रात आसमान में मिलकर उड़ती और चमकती हैं। उनका सितारा दोनों के दिलों में हमेशा जगमगाता रहता है। दोस्ती ही सबसे बड़ा जादू है। एक झील के किनारे चमकती रातों में एक नन्ही परी रहती थी, जिसका नाम लिली था। उसके परों पर सितारों की धूल जमी रहती थी। एक दिन उसने देखा कि डकी नामी पीली बतख पानी पर उदास तैर रही है। उसका सबसे प्यारा सुनहरी ताज झील की गहराई में डूब गया था। लिली ने झिलमिलाकर कहा, डकी, रो मत, हम झील के तह से तेरा ताज वापस ले आएंगे। डकी शर्माई,
लेकिन वहाँ अंधेरा और बहुत गहरा पानी है। लिली ने अपनी छड़ी घुमाई। दोनों ने मिलकर जादुई गोता किश्ती बनाई। लिली के परों से बुलबुले, डकी की दुम से पतवार और दोस्ती से रोशनी। किश्ती पानी में उतरी और चमकने लगी। झील के तले सुनहरे महल में ताज मिला। छोटी मछली राजकुमारियों ने नाच किया। वापसी पर झील ने मुस्कुराकर कहा, दोस्ती सबसे कीमती ताज है। अब लिली और डकी हर रात झील पर सितारों तले नाचती और हंसती हैं। उनका सुनहरी ताज दोनों के दिलों में चमकता रहता है। दोस्ती सच्चा जादू है। एक परियों वाले बाग में बुलबुल नामी सुनहरी बुलबुल रहती थी, जिसकी आवाज से फूल खिल जाते थे। एक सुबह उसने देखा कि तितली नामी रंग बरंगी तितली रो रही है। उसके सबसे खूबसूरत नीले धब्बे वाले परों में से एक पंख टूटकर जादुई आबशार के पीछे गायब हो गया था। बुलबुल ने मीठी आवाज में कहा, तितली, उदास ना हो, हम आबशार से तेरा पंख वापस ले आएंगे। तितली ने शर्माते हुए सर हिलाया, लेकिन आबशार के पीछे अंधेरा है। बुलबुल ने अपना जादुई गाना गाया। दोनों ने मिलकर रंगीन पुल बनाया। तितली के परों से रंग, बुलबुल की आवाज से पलकें और दोस्ती से चमक। पुल चमका और वो आबशार के पीछे पहुंच गए। वहां चमकते क्रिस्टल गार में नीला पंख मिला। छोटी छोटी परियों ने उनके साथ नाचा। वापसी पर आबशार ने मुस्कुराकर कहा, दोस्ती सबसे खूबसूरत रंग है। अब तितली और बुलबुल हर सुबह मिलकर उड़ती और गाती हैं। उनका बाग हमेशा रंगों और गीतों से भरा रहता है। दोस्ती ही सच्चा जादू है। एक चमकते शहर की छत पर कौवा नामी स्याह कौवा रहता था, जिसके परों में नीले और जामनी रंग की झिलमिलाहट थी। एक दिन उसने देखा कि कबूतरी नामी नर्म सफेद कबूतर उदास बैठी है। उसका सबसे प्यारा मोतियों का हार हवा के झोंके में उड़कर बादलों के कले में जा घुसा था। कौवा ने अपनी चमकती आंखें झपकाईं। कबूतरी, रोने की कोई बात नहीं, हम बादलों से तेरा हार वापस ले आएंगे। कबूतरी शर्माई, लेकिन बादलों का किला बहुत ऊंचा है। कौवे ने अपना जादुई पंख निकाला। दोनों ने मिलकर उड़ने वाली कश्ती बनाई। कौवे के परों से पाल, कबूतरी की दुम से रस्सी और दोनों की दोस्ती से हवा। हवा चली, कश्ती उड़ी। बादलों के कले में पहुंचकर उन्होंने मोतियों का हार पाया। वहां सफेद बादल खरगोशों ने उनके साथ नाचा। वापसी पर बादलों ने मुस्कुराकर कहा, दोस्ती सबसे कीमती मोती है। शहर में लौटते ही सारी चिड़िया गाने लगी। अब कौवा और कबूतरी हर शाम आसमान में साथ उड़ते हैं और उनका मोतियों का हार दोनों के दिलों में चमकता है। दोस्ती सबसे बड़ा खजाना है। एक जादुई जंगल में बनी नन्हा सफेद खरगोश रहता था। उसके कान हमेशा हिलते और पूंछ इतनी फूली कि बादल लगे। एक दिन उसने देखा कि चिड़िया नन्ही चरी पत्ते पर उदास बैठी रो रही है। उसका सबसे प्यारा नीला रबन हवा में उड़कर चांद पर जा चढ़ा था। बनी ने मुस्कुराकर कहा, चेरी, रो मत, हम चांद से तेरा रिबन वापस ले आएंगे। चेरी बोली, लेकिन चांद तो बहुत ऊंचा है। बनी ने अपना जादुई गाजर का डंडा निकाला। दोनों ने मिलकर रॉकेट बनाया। गाजर का डंडा नीचे, पत्ते परों की जगह और बनी की फूली पूंछ स्टेयरिंग। रात हुई, तारे चमके, रॉकेट जोर से उड़ा, फुटच। चांद पर पहुंचकर चेरी ने अपना नीला रिबन पा लिया। वहां चांद के छोटे छोटे खरगोशों के साथ दोनों ने डांस किया। वापसी पर चांद ने मुस्कुराकर कहा, दोस्ती सबसे चमकीली चीज है। जमीन पर लौटते ही सारे जानवर तालियां बजाने लगे। अब बनी और चेरी हर रात आसमान देखकर हंसते हैं, क्योंकि उनका रिबन अब दोनों के दिलों में बंधा हुआ है। दोस्ती ही सबसे बड़ा जादू है। एक जादुई जंगल में एक छोटी सी फायरफ्लाई रहती थी, जिसका नाम था चमकी। चमकी की दुम में सुनहरी रोशनी थी, जो रात को सितारों से भी ज्यादा चमकती थी। मगर चमकी बहुत शर्मीली थी और हमेशा तन्हा उड़ती रहती। एक दिन उसे एक जख्मी छोटा सा तोता मिला, जिसका पर रंगीन था, लेकिन वो उड़ नहीं पा रहा था। तोते का नाम था टूटी। चमकी ने डरते डरते पूछा, तुम ठीक तो हो? टूटी ने मुस्कुराकर कहा, अगर तुम मेरी दोस्त बनो तो मैं बिल्कुल ठीक हो जाऊंगा। चमकी ने पहली बार किसी को अपनी चमक दिखाई। उसकी रोशनी ने टूटी के जख्मों पर जादू किया और पर ठीक हो गए। टूटी ने खुशी से उड़ना शुरू किया और चमकी को भी साथ ले लिया। अब दोनों रात के आसमान में साथ साथ उड़ते।
चमकी की रोशनी से सितारे शर्माते और टूटी के रंगीन परों से कौसे क़ज़ह बनता। जंगल वाले कहते, देखो, सच्ची दोस्ती ने एक शर्मीले फायरफ्लाई को जंगल की मलिका बना दिया, और वो दोनों हमेशा हमेशा खुश रहे।